दीदी रात को आपके घर से बड़ी आवाजें आ रही थी झगड़े की, भाई साहब पी के आए थे क्या? ए जीजी तुम्हें पता है रात के रमेश ने दारू पी के अपनी लुगाई को कितना मारा? कितनी तेज तेज तो आवाजें आ रही थी, तो मैंने सुनाई दी। कल मीना अपनी बेटी को बहुत तेज मार रही थी, मेरी बालकनी तक आवाज आ रही थी, कह रही थी रंडी हमारी नाक कटाने पे लगी है। मेरे को तो लगता है जीजी जरूर किसी लौंडे का चक्कर है। ये जो घर के पीछे वाली गुप्ताइन नहीं है, उसका उसकी बीबी का कल कितना तेज झगड़ा हो गया। अरे मेरे घर तक आवाजें आ रही थी, बात मारपीट तक आ गई, बहू बैग पैक करके मायके चली गई, अब ना आएगी वो। सीमा के बेटे की शादी में दहेज इसलिए नहीं मिला क्योंकि लव मैरिज हुई है, लड़का लड़की पहले से मरे जा रहे थे एक दूसरे पे। अरे इनके लड़के ने तो एक दिन नस काट ली थी, कह रहा था ब्याह करूंगा तो उसी लड़की से करूंगा। जीजी सुबह सुबह मैं अपनी बालकनी में चाय पी रही थी, वो प्रकाश भाई साहब ना है, उनके बेटे की बहू इतनी जीन्स इतना टॉप पहन के बालकनी में घूम रही। बताओ नाक ही कटा दी, हमारे मोहल्ले में तो बहू इतना घूमट करके रहे। तुमने सरला की बहू देखी? लाली पाउडर करके पूरा दिन छत पे बैठी रहेगी। अरे ये धूप लेना तो बहाना है, ये लौंडे देखती रहती है। तुमने नहीं देखा पूरे मोहल्ले के लौंडे छत पे टंगे रहेंगे सारा दिन।